हेलो एवरीवन, मैं हूँ अर्शिदा और आज मैं बनाने जा रही हूँ ये इंस्टेंट रवा इडली यानी कि तड़का इडली। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते इसे बनाना। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है 1 कप रवा यानी कि सूजी। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही। फिर हम इसमें डालेंगे 1 कप पानी और इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसी के साथ साथ हमें इसमें डालना है स्वादानुसार नमक। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून नमक यूज़ किया है। नमक को हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अब हम इसे 20 से 30 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। इससे रवा अच्छे से फूल जाएगा और तब तक हम इसका तड़का लगाएंगे। इसलिए यहाँ पे मैंने लिया है 3 से 4 बड़े चम्मच ऑयल। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच घी और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच सरसों। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच उड़द दाल और इसको कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें आप काजू भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है। मैं यहाँ पे काजू नहीं ऐड करूँगी। अब हम इसमें डालेंगे 8 से 10 करी पत्ता, आधा इंच चॉप जिंजर, 2 से 3 ग्रीन चिलीज़ हम इसमें डालेंगे और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे 1 पिंच हींग और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब ये तड़का रेडी है। अब हम इसको बैटर में डालेंगे। 30 मिनट हो चुके हैं। मैं इसका ढक्कन निकाल देती हूँ और अब हम इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे ये तड़का। तड़का डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया। अगर आप चाहे तो यहाँ पे गाजर भी ऐड कर सकते हैं। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे ½ टीस्पून बेकिंग सोडा। इससे इडली काफ़ी स्पॉन्जी बनेगी। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारा बैटर रेडी हो जाएगा। अब इडली कुकर में हम लेंगे थोड़ा सा पानी और इडली के मोल्ड्स को हम ग्रीस करेंगे। इसलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है। ब्रश से हम ऑयल को इडली के मोल्ड्स पे ग्रीस करेंगे। ऑयल से मोल्ड्स को ग्रीस करने की वजह से जब इडली बनकर तैयार हो जाएगी तब वो मोल्ड से आसानी से निकल कर बाहर आ जाएगी। इसलिए हम सारे मोल्ड्स को ऐसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और अब हम इसमें ये बैटर फिल कर लेंगे। सारे मोल्ड्स में हमें थोड़ा थोड़ा करके इस बैटर को फिल करना है। तो ऐसे ही हम सारे इडली बैटर को मोल्ड्स में फिल कर देंगे और इसको इडली कुकर में रख देंगे और मीडियम फ्लेम पे हमें 15 मिनट के लिए इसे कुक करना है। तो आप देख सकते हैं 15 मिनट बाद इडली अच्छे से बनकर रेडी है। अब हम इसको सर्व करेंगे। हमने इडली मोल्ड्स को ऑयल से ग्रीस किया था, इसलिए आप देख सकते हैं इडली कितने आसानी से निकल रही है। ये इडली काफ़ी टेस्टी होती है। इसे आप सांभर या फिर चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। इस इडली को बनाने के लिए आपको कुछ भी रात भर चावल वगैरह भिगोने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप जब आपका मन करे तब आप बना सकते हैं। इसलिए ये इंस्टेंट इडली है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। सो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।